आपल्या लोकांची आपली वाहिनी एबीडी न्यूज मराठी मुंब्रा रेल्वे स्थानकाजवळ नऊ जून रोजी झालेल्या अपघातात पाच जणांचा मृत्यू झाला यात उल्हासनगरमधील केतन सरोजचा समावेश होता रेल्वेने मदतीची घोषणा केली होती पण चार महिने उलटूनही सरोज कुटुंबाला आज तागायत मदत मिळाली नाही केतन सरोजच्या मृत्यूनंतर कुटुंबात पाच जणांचे आयुष्य अंधारले आहे रेल्वेकडून मदतीची फक्त आश्वासने मिळाली पण अद्याप एकही रुपया किंवा नोकरी मिळाली नाही आई वडील लहान भाऊ आणि कुटुंबातील इतर सदस्य आज रोजीरोटीच्या चिंतेत आहेत घरचा आधार गेलेला आणि भविष्य काय होणार याची काळजी प्रत्येकाच्या चेहऱ्यावर दिसते माझ्या भावाच्या जाण्यानंतर आमच्या घराची परिस्थिती खूप बिकट झालीये घरात कोणीही कमवणार नाही रेल्वेने ज्या मदतीची घोषणा केली होती ती लवकर मिळावी हीच आमची अपेक्षा आहे भावाचं म्हणणं आहे असतो करता घर खर्च उठात जॉब केली काम करता एक्सिडेंट वो। तो वो ऑफ हो गया गे जबकि रेलवे वाले ने स्टूडेंट की अनाउंस किया था कि पास तक देने के लिए और जॉब के लिए बट अगर चार महीना होने वा तो हमको कुछ मदद नहीं मिला कुछ भी नहीं मेरी मम्मी छोटा मोटा काम करती थी कपड़ों का लेकिन अब मेरी मम्मी से भी नहीं हो रहा है मेरे पापा लाइक का काम करते थे तो उनसे भी अब कुछ भी हो नहीं रहा है तो हम लोग दो स्टडी कर रहे थे मेरा छोटा भाई है मैं हूँ बड़ा भाई फीस जो स्टडी करते थे अभी हमारे पास फिलहाल कुछ है नहीं कि हम कुछ आगे इंप्रूव कर सके और कुछ मतलब स्टडी भी कुछ लगा सके मतलब कोई कुछ मदद नहीं मिला जबकि बोला था करने के लिए एक्चुअली क्या हुआ था कि रेलवे मतलब तो ज़्यादा दिन ही था ये मुमरा मुमरा रेलवे स्टेशन के अंदर हुआ था एक्सीडेंट कल कित भी था कि वो गाड़ी का दिन भी मतलब चैन खींचा था उसने गाड़ी रुकी नहीं जो तो थी वो रेलवे की तरफ से गलती थी फिर भी तो मैं गलती तो थी नहीं वो तो नॉर्मली तो हर जगह जब जाता था जैसे जाता था वैसे काम से जाता था वो तो वो दिन ऐसा अचानक कि ऐसा एक्सीडेंट हुआ तब ये लोकल ट्रेन की लापरवाही है उसमें मैं मेरा भाई तो अभी स्टडी कर रहे हैं फिलहाल तो अभी और जबकि मतलब मेरा भी चल रहा है थर्ड ईयर लास्ट ग्रेजुएशन चल रहा है मेरे भाई का भी फर्स्ट ईयर चल रहा है और मेरे पापा लाइट का काम करते थे लेकिन अभी उनसे वो भी नहीं हो रहा उनका तबियत खराब है तो थोड़ा मतलब अभी हॉस्पिटल वगैरह में आना जाना चल रहा है मेरी मम्मी भी कपड़े का काम कर रही है उनका भी तबियत खराब है तो उनसे भी कुछ नहीं हो रहा है, नहीं मेरे से हो रहा है और नहीं मेरे पापा से हो रहा है कुछ नहीं हो रहा तो मदद मतलब की थोड़ा तो मैं वो करता हूँ भाई क्या करता था आपका वो सेल्फ का काम करता था मेरा भाई और थाने में काम करता था वो और अभी रिचूनिटी थ्री और तीन चार महीना हो गया था काम किए हुए और वो एक अभी बैंक के पोस्ट में भी लगने वाला था एच डी एफ सी बैंक में उसका बात वगैरह सब हो गया था बस उसका था कि जॉब से रिज़ाइन करूँ लेकिन अभी उत्सव होने से पहले वो सब मतलब भी हमें सब हो गया तो, तो कोई मदद नहीं मिली तो मैं फिर कुमार मतलब हमारे यहाँ के एम एल ए वहाँ से मदद लिया लेटर वगैरह लिखाया मेरे यहाँ के नगर सेवक उनसे भी लेटर लिखाया दो तीन लेटर लिख के मैंने मुख्यमंत्री मंत्रालय में दिया मैंने और वहाँ से हमको टाइम भी दिन में मदद मिलेगी लेकिन कुछ भी हमको अभी तक मदद नहीं मिली कुछ मदत नाही मिली एकदम मतलब शांत हो गए एकदम आईसाठी मुलगा गमवण्यापेक्षा मोठं दुःख कोणतं असतं केतनच्या आई संगीता सरोज यांचं डोळ्यातून वाहणारं पाणी त्यांची व्यथा सांगून जात माझा मुलगा गेला आता आमच्या घरी कु कमवना नाही जर माझ्या मुलाला रेल्वेत नोकरी मिळाली तर कुठेतरी आमच्या घराचा उदरनिर्वाह चालेल असं केतनची आई बोलते हमको कुछ भी नहीं मिला हमारे बच्चे को बोल गया था कि पांच लाख हम देंगे और रेलवे में हमें नौकरी चाहिए रेलवे के तरफ से हमें उनकी पहचान चाहिए लड़के का हमारा जैसे लड़का गया है उसका पहचान हमें रेलवे की तरफ से चाहिए जो भी वो लोग बोले हैं डिमांड किए थे लेकिन हमको कुछ भी नहीं दिए ना मेरे घर पे कोई आया झाँक पे उसी दिन नौ जून को भी यही थोड़ा मेरा छोटा मोटा नगर सेवक लोग आए थे इसके बाद फिर कोई मेरे घर पे नहीं आया मेरे घर की हालत कैसा है कैसा नहीं हम लोग क्या खा रहे क्या पहन रहे बीमार है कैसे कोई झाँकने तक भी नहीं आया इसके बाद में तो क्या अभी तो ऐसे फिलहाल हम लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं बैठ के ऐसे उनके ही है अभी उनका ही हम लोग को याद ही नहीं जा रहा है क्योंकि वो लोग खर्चा वही देखते थे हमेशा वो काम पे से आते थे खाते पीते अपना सोते फिर अपना चले जाते थे काम पे सब कुछ लेके चले जाते थे बोलते थे कि हम है ना हम करेंगे लेकिन अब वो नहीं है हम आगे क्या करें हमारे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं एक बड़ा छोटा उनसे है एक और छोटा उनसे बड़ा वही थे घर में खर्चा वही सब कुछ देख रहे थे अपना हम लोग का भी देख रहे थे यहाँ तक थोड़ा ऐसे ही नॉर्मल हम लेके कपड़ा सिलते थे और आदमी का भी मेरा तबीयत ही खराब है उनका भी आज कितने साल से हम दवा कर रहे हैं अभी सब रिपोर्ट उनका कागज पत्र सब हम उनके रख के दिमाग की हालत खराब है हम कल्याण से उनका दवा करते हैं मेरा लड़का था तो सब कुछ देखता था संभालता था अब मेरा लड़का है नहीं मेरे घर का स्थिति खराब है कौन मेरे को देखेगा कौन संभालेगा मेरे बच्चे को हमारा कहना यही है की जो सरकार बोले है वो दे हमारे बच्चे को नौकरी चाहिए रेलवे की तरफ से और जो भी पैसे का वगैरह किए हैं वो भी हमारा तो पूरा उनका वो करे हमको वही चाहिए और हमारे बच्चे का उतना हम उतने में अपना जी लेंगे हाँ हमारा बच्चा है नौकरी नो, मिल गई रेलवे की तरफ से हम हाँ, उसी में खुश रहेंगे चलो हमारा बेटा है हम नहीं समझ लो हाँ, मुझे वैसा ही चाहिए ना ना। मेरा नाम संगीता सरोज है केतन गेला त्यांच्या कुटुंबाचे आयुष्य अजूनही अडचणीत अड़चनित रेल्वेने दिलेली आश्वासने कधी प्रत्यक्षात येतात याकडे आता सगळ्यांचं लक्ष आपल्या आपल्या लोकांची आपली वाहिनी न्यूज न्यूज मराठी मराठी या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा तसेच तुमच्या आजूबाजूच्या परिसरात घडणाऱ्या घटना आमच्यापर्यंत पोहोचवण्यासाठी व जाहिरातीसाठी एव्हीडी न्यूज मराठीला संपर्क साधा संपादक रेशमाताई दुधाने नाईन सेवन सिक्स डबल फाय टू नाईन डबल झिरो एट आणि नाईन थ्री सेवन झिरो फाय झिरो एट टू एट झिरो